फ्लाइट लैंडिंग से पहले अनाउंसमेंट आती है विंडो शीट्स ओपन रखिए। पर क्या आपको पता है इसका रीजन सिर्फ व्यू नहीं बल्कि सेफ्टी से जुड़ा हुआ है। अगर इमरजेंसी हो जाए तो क्रू को तुरंत बाहर का सीन्स देखना होता है ताकि डिसीजन जल्दी लिया जा सके। ओपन विंडो से नेचुरल लाइट आती है और आंखें बाहर की रोशनी के हिसाब से एडजस्ट हो जाती है। अगर इमरजेंसी एग्जिट की जरूरत पड़े तो पैसेंजर को बाहर का रास्ता क्लियरली नजर आता है। तो नेक्स्ट टाइम जब कोई बोले विंडो खोलो तो समझ लेना ये रूल्स आपकी सेफ्टी के लिए है। विंडो सेफ्टी है, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और हाँ सब्सक्राइब करना मत भूलना।